बंदा मिल गया, बस चिंता कोई जरूरत नहीं है। सीओ को बताओ बंदा मिल गया। एक मिनट पीछे मत देख, इधर दे। वो फिर गुड केवल शाबाश केवल गुड कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। पाँव मुड़ा केवल, शाबाश। ब्लैंकेट लेके आप दो केवल के आराम से ऐसे हफ्ते पर ऐसे रहो। ये बर्फ हटाओ, चुप करके बर्फ हटाओ, जितना बोल रहे उतना करो। ये बर्फ हटाओ, रुक जा केवल, सांस ले रहा ना तू, रुक जा, घबरा मत आ गए। ओए कंबल लेके आ दो, ये निकालो। हाँ